STR ਦੇ कॉल कर लो। चैनल कर लिए कि ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी मेरे प्यारे दोस्तों, की हाल है? ठीक हो जनाब? इलैक्ट्रॉनिक्स के टेक्नीशियन हो तुहाडे वास्ते जनाब एक सैमसंग का TV है, उसकी सप्लाई बहुत छड़ी सी। मकैनिक को आया ओके, मकैनिक ने जनाब इनू बड़ा ही कोशिश की लेकिन ठीक नहीं हो सके। ये कोई जैनर खराब हो गए सन जिसकी वजह तो डिसकनैक्ट हो गया। ये जनाब जैनर खराब निकले ने ZD 812, एक जैनर खराब निकलिया, एक जैनर खराब निकलिया जनाब ZD 814, एक जैनर खराब निकलिया जनाब 7 नंबर के उत्ते डायवड एक सादा लगा 4148, उस डायवड का नंबर है ZD 816। ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਜੈਨਰ ਹੋਰ ਲੱਗਾ, ਉਹ ਜੈਨਰ ZD 815। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਆਪੇ ਜਨਾਬ ਪਾਸੋਂ ਜੁੜੇ ਨੇ ਤੇ 815 ਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਤੇ 16 ਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਜਨਾਬ 16 ਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਜਨਾਬ 7 ਨੰਬਰ ਤੇ ਗਿਆ। STR 7 ਨੰਬਰ, STR ਦੇ 7 ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਜਿਸਟਰ ਲੱਗੀ ਹੈ R 807 330 ओम की। ये भी रजिस्टेंस खराब सी। एक रजिस्टेंस 2 नंबर का 3 नंबर STR का जुड़िया होंगे, ये एक रजिस्टेंस लगी है। मिसाल है कोई छोटी जी रजिस्टेंस लगी है, वेखन जब एज है वेखन का रजिस्टेंस है। ये रजिस्टेंस जनाब जी है ना ये लगी है 0.18 ओम की 5 वाट से। ठीक है, ये जगह तो मैं 0.33 2 जोड़ के लाइया ने, यह देखो यह लगी। ठीक हो गया। ये जनाब अल्लाह खैर करे तो STR लगा है S यानी कि X 6750, W भी होंगे X भी होंगे, ये 2 लगते हैं। W 6750 F ये भी STR है। तो इसका ज़्यादा तौर पर नुक्स यही निकलता है, यह जैनर खराब निकलते जो तुहानू जैनर दसे ने। तो उम्मीद करना इंशाअल्लाह आइंदा वास्ते तुसीं इहनूं देखोगे तो महसूस करोगे भी ये ठीक ये लो ये TV ठीक हो गया। तुम चला के दिखावा TV, मैं तुम्हें TV ऑन करके दिखाता जे। देखो जनाब बेहतरीन TV इंशाअल्लाह चल गया। अल्लाह के फजल करूँगा। लो जी ये वक्त वाला कुछ लो जी।